رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین۔ عزیزان محترم، آپ کے سامنے سورہ شورا کی آیت نمبر 20 کی تلاوت کی ہے۔ اقامت دین کی جد و جہد میں فکر آخرت کی اہمیت کیا ہے، اس حوالے سے سب سے پہلی چیز جو ذہن میں تازہ کرنے کی ضرورت ہے، جس کو اسلام کی نشأت ثانیہ میں ڈاکٹر صاحب نے بیان کیا ہے، کہ آج کی یہ جو سیکولر تہذیب ہے اس کی حقیقت کیا ہے، اور آج کا جو انسان ہے یا انسان کا مائنڈ سیٹ ہے وہ کیا ہے، اس کو سمجھنے کے بعد انسان کی حیات کیا ہے، اس کو ذرا دیکھ کے پھر انشاءاللہ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب نے فکر مغرب کے اصطلاح کے عنوان کے تحت جو بات بیان کی ہے، کہ جب یہ مغربی فکر، یہ مغربی تہذیب پروان چڑھی ہے، تو انہوں نے تین چیزوں کو اگنور کر کے تین چیزوں پر فوکس کیا ہے۔ خدا کو اگنور کر کے کائنات کو سامنے لایا گیا ہے، روح کو اگنور کر کے جسم کو سامنے لایا گیا ہے، آخرت کو اگنور کر کے دنیا کو فوکس کیا گیا ہے۔ تو اب جب یہ چیزیں اس تہذیب کے رگ و پے میں بسی ہوئی ہیں، تو آپ اور میں دیکھتے ہیں کہ ہر طرف اس تہذیب کے جتنے ادارے ہوں، جو چیزیں موجود ہیں، ان کے اندر انہی تین چیزوں پر فوکس نظر آتا ہے۔ دوسری طرف اسلام ہماری توجہ جدھر کرواتا ہے کہ اپنی زندگی کو سمجھو، کہ انسانی زندگی کیا ہے۔ انسانی زندگی کے حوالے سے پانچ ادوار جو طویل زندگی کے ہمارے سامنے آتے ہیں قرآن مجید سے، ایک وہ دور ہے جو عالم ارواح میں گزرا، اس میں بھی ایک موت اور ایک حیات کی کیفیت تھی، جہاں پر ہم عہد الست کر کے آئے ہیں۔ اور جب اس دنیاوی زندگی کا آغاز ہوا رحم مادر سے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق کہ جب بچہ 4 ماہ کا ماں کے پیٹ میں ہو جاتا ہے، تو اس کی روح عالم ارواح سے لا کے اس کے جسم کے ساتھ ملا دی جاتی، تو حیوان انسان انسان بن جاتا ہے اس روح کے ملاپ سے۔ تو اب اس روح اور جسم کے ملاپ سے ہمیں اس دنیا میں بھیجا گیا ہے، اور یہ دنیاوی زندگی کیا ہے؟ یہ اس طویل زندگی کا ایک چھوٹا سا وقفہ ہے، جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ امتحانی وقفہ ہے۔ یہ وہ بات ہے فکر آخرت کے حوالے سے کہ جو یاد رکھنے کی ضرورت ہے آج کے دور میں، جو اکثر و بیشتر اس جو تہذیب کی یہ جو آندھی چل رہی ہے وہ ہمیں یہ بات بھلا دیتی ہے، اور بار بار بھلاتی ہے، صبح و شام بھلاتی ہے، اور اس کے نامعلوم کتنے ہتھ کنڈے انہوں نے بنائے ہیں، تیار کیے ہیں، کہ انسان کو کسی نہ کسی طرح اس آخرت سے غافل رکھا جائے، اس فکر سے دور رکھا جائے، کہ جس سے انسان کی حقیقی زندگی بن سکتی ہے۔ اس میں جو ہم دیکھتے ہیں کہ آج کے وہ T20 ہوں یا جو بھی ہوں، کبھی وہ نظر بن حارث وہ کام کرتا تھا، آج وہی میڈیا کو ہی کام کر رہے ہیں، کہ آخرت سے انسان کو پردے میں رکھا جائے، دور رکھا جائے۔ تو یہ جو دنیاوی زندگی ہے، اس کے بارے میں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ سورہ ملک کے اندر، الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، ہم نے تمہیں یہ جو زندگی دی ہے اور موت دی ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ ایکم احسن عملا،
ताकि हम तुम्हें देखें कि तुम में से कौन वाकयतन नेक अमाल करके आता है, कौन उस हकीकी जिंदगी के लिए तैयारी करके आता है। और इस हवाले से ये जो आयत मैंने आपके सामने तिलावत की है, इसका तर्जमा भी आपके सामने रखता हूं। कुरान मजीद के इस पैगाम को अलामा इकबाल ने जिस तरह बयान किया है और जिंदगी के इस तसव्वुर को उन्होंने अपने अशार में बयान किया है, कुछ बातें तो यहां पर हो चुकी हैं कि जैसे उन्होंने फरमाया कि तू इसे पैमाना इमरोजो फरदा से ना नाप, जाविदां पे हम दवा हर दम जवां है जिंदगी। तू इसी दुनियावी जिंदगी को समझ बैठे कि शायद यही जिंदगी है, ये तो उस तवील जिंदगी का एक छोटा सा वक्फा है जो तुम्हें काट कर इम्तिहानी तौर पर दिया गया है। जैसे कमरा इम्तिहान में 2-3 घंटे का इम्तिहान होता है, ये 60-70 साल के इम्तिहान हम दे रहे हैं, ये पूरी जिंदगी इम्तिहान का है। ये बात याद रहे कि यहां हम अजमाइश में डाले गए हैं, यहां अल्लाह हमें देख रहा है। और ये बात जिस बात को अल्लाह पाक ने हमें समझा दिया है, और ये हकीकी बात है कि आज इस पुरफितन दौर में जहां हर बंदा बांत बांत की बोली बोलता है, अल्लाह ने हमें कुरान के इस इनकलाबी फिक्र से जोड़ दिया है। ये बहुत बड़ा अल्लाह का एहसान है। इस एहसान की अगर हमने कदर ना की तो फिर हमने हकीकी बात यह है कि अपने आप को पहचाना ही नहीं है और उस पैगाम को भी नहीं पहचाना कि जो अल्लाह पाक ने हमारे कानों से टकरा दिया है। तो अल्लाह ने यहां पर सूरह मुल्क की आयत नंबर 2 में यह बात इंसान को बताई कि देखो अल्लज़ी खलकल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। और इसी बात को इकबाल ने अपने एक शेर में बयान किया है, वो फरमाते हैं कि कुलज़म हस्ती से तू उभरा है मानंद हबाब, इस ज़यां खाने में तेरा इम्तिहान है जिंदगी। तू एक बुलबुले की मानंद उभरा है इस कायनात में से और इस ज़यां खाने में तेरा इम्तिहान है जिंदगी। अच्छा, अगर ये तसव्वुर सामने ना हो तो फिर क्या है जिंदगी? फिर जिंदगी का तसव्वुर इंसान के सामने बड़ा ही महदूद रह जाता है कि जिसको एक शायर ने कहा है कि जिंदगी क्या है, अनासिर में जहूर तरतीब और मौत क्या है, इन्हीं अज्जा का परेशान होना, बस यही फिर जिंदगी रह जाती है। और वो असल जिंदगी, वो हकीकी जिंदगी इंसान की नजरों से ओझल हो जाती है, गायब हो जाती है, जिसके बारे में कुरान मजीद में मुख्तलिफ मकामात पर अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ अंदाज में ये बात हमें याद दिलाई है। और जब ये बात इंसान को याद आती है तो उसके दो नतीजे निकलते हैं। एक नतीजा वो निकला है जिसे कुरान मजीद में अल्लाह पाक ने फरमाया है कि रहबानियत, यानी दुनिया की जब हकीकत सामने आती है तो इंसान समझता है इसकी तो कोई हकीकत ही नहीं है, ये तो बेकार है। और फिर उधर तक चला जाता है कि दुनिया मलून है, चाहने वाले कुत्ते हैं। ये हमारे सूफिया के हां ये कौल पाया जाता है। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया के बारे में क्या फरमाया कि अद्दुनिया मज़रातुल आखिरा, देखो ये दुनिया आखरत की खेती है। अगर वो फिक्र आखरत, वो तसव्वुर जिंदगी ब्रॉड हो जाए, वसी हो जाए, तो फिर ये दुनिया की जिंदगी बहुत अजीम चीज है। ये वक्त बड़ा अहम है, इसका लम्हा लम्हा कीमती है। तो इसका फिर जब ये तसव्वुर सामने आता है तो इंसान समझता है कि ये तो बेकार है और असल जिंदगी तो आखरत की है,
ये तो बेकार चीज है, लिहाजा इसके नतीजे में इंसान कहते हैं कि इसको छोड़ो, दफा करो, ये बेकार चीज है। और इसका एक नतीजा रहबानियत निकलता है, जिसको अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में फरमाया कि ये बिदअत उन्होंने खुद इजाद की थी, अल्लाह ने उन पर लाजिम नहीं की थी। और वही चीजें जो रहबानियत में मौजूद थी, वही चीजें हमारी खानकाही निजाम के अंदर भी फिर आई, उस दर्जे तो नहीं आई लेकिन वो चीजें थी। और जो इस फिक्र का, इस सोच का नतीजा कि जब तुम्हारे सामने दुनिया की ये बेसबाती, ये इम्तिहान गाह होने का तसव्वुर सामने आए, तो एक नतीजा कुरान निकालता है, और वो नतीजा ये है कि अब तुम्हें ये वक्त जो मिला है, इसको कीमती बनाओ उस अपनी आखरत को बनाने के लिए। इस वक्त को, इस जिंदगी को, इन सलाहियतों को खपाओ ताकि तुम्हारी आखरत बन जाए। और वो जो तसव्वुर इस्लाम देता है हमें, वो जिहाद फी सबीलिल्लाह, ये सही रुख जो कुरान हमें देता है वो है जिहाद फी सबीलिल्लाह। कि ये दुनिया क्या है, दुनिया मज़रातुल आखिरा, दुनिया तो बरतने का सामान है, इसको बरतो, इसको इस्तेमाल करो, इसी के बुनियाद पर तुम्हें आखरत में। और खेती क्या है, खेती इंसान बोता है तो काटता है, जब बोएगा नहीं तो काटेगा क्या, उस पर पूरी अपनी मेहनतें लगाता है, अपनी सलाहियतें खपाता है, रातों को उठ उठ के पानी लगाता है, एक एक पौधे को जाके देखता है कि इनको बीमारी तो नहीं लग गई, उसको पालता है, उसको सींचता है, उसको परवान चढ़ाता है, फिर जाके उम्मीद लगाता है कि अब मैं ये फसल काटूंगा। तो ये दुनिया आखरत की खेती है, इसमें जो हम बोएंगे वही आखरत में जाके काटेंगे। और अगर वो जो सेकुलर तसव्वुर जिंदगी है कि असल जिंदगी तो दुनिया की जिंदगी है, और इसके बारे में भी कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि इनका हाल ये है कि ये दुनिया की जिंदगी पर राजी हो गए हैं, वरजू बिल हयाति दुनिया वतमानू बिहा, और इस पर मुतमईन हो गए हैं, इनका दिल इसी पर रिझा जाता है, इसी की फिक्र, इसी की सोच, इसी का तफक्कुर। और फिक्र क्या चीज है, फिक्र यह है कि जो इंसान को लग जाए तो फिर बैठने नहीं देती। सही बात है, ये बातें अभी पहले हो चुकी हैं। ये वो एहसास है जो इंसान के अंदर पैदा हो जाए अगर आखरत की फिक्र पैदा हो गई है कि मेरी आखरत तो इस बात से जुड़ी हुई है कि मैं अपनी दीनी जिम्मेदारियों को अदा करूं, उसके लिए हर मुमकिन कोशिश करूं, जो कुछ मैं कर सकता हूं कर गुजरूं, तो फिर उम्मीद है कि मैं आखरत में जाके कुछ काटूंगा। ये एहसास अंदर पैदा हो, ये फिक्र, ये आग अंदर लगे। जब तक ये आग अंदर नहीं लगती तो हकीकी बात यह है कि आर्टिफिशियल तौर पर कुछ रस्मी काम तो कर लिए जाएंगे लेकिन वाकयतन वो दीनी फराइज का तसव्वुर, वो इनकलाबी जिद्दोजहद क्यों करूं मैं। अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया और इसकी तरगीब दी है कि अल्लाह की तरफ दौड़ो, फिर्रू इलल्लाह, दौड़ो अल्लाह की तरफ, व साबिकू इला मगफिरति मिन रब्बिकुम, और सबकत करो अपने रब की मगफरत की तरफ, आगे बढ़ो, हिम्मत करो। और ये जो फिक्र आखरत है, सहाबा में कैसे पैदा हुई थी, इस दर्जे के हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने भी फरमाते हैं कि अगर मैं बराबर सराबर भी छूट गया तो ये बड़ी बात होगी, यानी आखरत का एहसास इस दर्जे। लेकिन दूसरी तरफ दीनी जिम्मेदारियों का एहसास देखें, क्या कौन सी कुर्बानी है जो उन्होंने नहीं दी। जैसे एक वाक्य एक सहाबी का आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उन्होंने अपनी कैफियत ये बयान की
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि आज तुमने कैसी सुबह की, तो फरमाने लगे कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज मैंने एक हकीकी मोमिन की सुबह की है। हुजूर ने फरमाया कि उसकी कैफियत क्या थी? फरमाया कि आज सुबह मैंने ऐसे की है कि मैंने इस कैफियत के साथ सुबह की है कि जैसे मैं अपनी आंखों से जन्नत और जहन्नम को देख रहा हूं। इस दर्जे एहसास, इस दर्जे यकीन जब तक हम अपने अंदर पैदा नहीं करेंगे तो वो इनकलाबी जिद्दोजहद में हम जगह जगह रुकेंगे। हकीकी बात यही है। फिर मुश्किलात आएंगी, फिर जगह जगह पर रुक के खड़े होंगे, इधर उधर देखेंगे, जिधर हवा चलेगी थोड़ी देर उधर उस रुख पे चल पड़ेंगे। क्यों? अपना मिशन और अपना नस्बुल ऐन वो वाज़े नहीं है। रब की रजा मतलूब और मकसूद हो और फिर उस मिशन में अपने आप को खपाए इंसान। और किस अंदाज में खपाए? फिक्र के हवाले से मौलाना मौदूदी साहब ने अपने रुफका को उस वक्त ये बात की थी कि जैसे तुम्हें फिक्र होती है कि जब जिस दिन तुम्हारे घर आटा ना हो तो अपने बच्चों की कैसी फिक्र होती है, कम से कम उतनी फिक्र तो अपनी आखिरत की हम पैदा करें ना। और आज के दौर में अगर हम, क्योंकि मीडिया का दौर है, तो ये जो सोशल कॉन्टैक्ट्स के सारे ऐप्स ब्लॉक कर दिए जाएं, कैसी फिक्र पैदा होगी, वो रबते नहीं हो रहे। कम से कम इतनी फिक्र तो पैदा हो ना हमारे अंदर कि हमने मरना है और अपने रब के सामने खड़े होके जवाब देना है और उस मिशन, इनकलाबी मिशन में लगेंगे तो आखिरत में जवाबदेही की कोई उम्मीद बन पाएगी। तो इस बात को कुरान मजीद में अल्लाह पाक ने मुख्तलिफ अंदाज में बयान फरमाया है, इंसान को समझाने की कोशिश की है कि देखो अपनी हकीकी जिंदगी को पहचानो। फरमाया कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइकतुल मौत, हर जान ने मौत का मजा चखना है। ये सोच लो, ये समझ लो, हर जान ने मौत का मजा चखना है। वइन्नमा तुवफ़ौना उजूरकुम, और फिर तुम्हें पूरा पूरा बदला दिया जाएगा हर एक को, जो कुछ भी जो कमा कर लाएगा उसका पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। यौमल कयामा, कयामत के दिन पूरा बदला लौटा दिया जाएगा। और फरमाया कि इसके नतीजे में फमन ज़ुहज़िहा अनिन नारी वउदखिलल जन्नत फकद फाज, जो कोई उस दिन दोज़ख से, आग से बचा लिया गया और दाखिल कर दिया गया जहन्नम में, वो हो गया कामयाब। जहन्नम से बचा लिया गया और दाखिल कर दिया गया जन्नत में, फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार, बचा लिया गया जहन्नम से, नार से, वउद खिलल जन्ना, और दाखिल कर दिया गया जन्नत में, फकद फाज, तो ये होगा कामयाब। इसको मिल गई कामयाबी, ये मुराद को पा गया, इसने कामयाबी हासिल कर ली। और इस बात को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी रिवायात में बयान किया है। और इस बात को बेहतरीन अंदाज में सूरह बनी इसराइल में अल्लाह पाक ने बयान किया है कि अगर तुम्हें वाक्यतन ये बात समझ आ गई कि हमारी हकीकी जिंदगी आखिरत की जिंदगी है और हमने जो कुछ भी करना है अपने रब को राजी करने के लिए करना है, तो उसके लिए फरमाया कि वमन अरादल आखिरता, जिसने इरादा किया हो आखिरत का। आज मैं और आप सफर करके आए हैं, यहां इसी सबक को ताजा करने के लिए बैठे हुए हैं। अब हमने ये वाक्यतन अगर इरादा कर लिया है, वमन अरादल आखिरा, कि हमारा जीना मरना अपने रब की रजा के लिए है,
तो इसके बारे में कुरान मजीद में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि वसा लहा सा, फिर इसके लिए मेहनत मतलूब है। जिसने ये तय कर लिया कि मैंने भूख नहीं मरना, मैंने अपनी कमा के खानी है, तो वो घर सोया पड़ा रहता है। जिसने ये इरादा कर लिया है कि मैं इंजीनियर बनूंगा, वो जाके घर सो जाता है। और आखिरत का इरादा करके हमारे अंदर कोई हरकत ही पैदा ना हो, कोई तहरीक ही पैदा ना हो उस आखिरत को संवारने की और उस मिशन की तरफ हमारी कदम ना बढ़े, तो फिर इसका मतलब क्या है कि अभी वो फिक्र लगी नहीं है हमें, जिसके बारे में कुरान मजीद में अल्लाह पाक ने फरमाया कि वमन अरादल आखिरत वसा लहा सायहा वहुवा मुमिनुन, और वो हो भी मोमिन ईमान वाला। तो फरमाया कि उलाइका काना सायुहुम मशकूरा, तो ऐसे लोगों की सैयो जोहद, ऐसे लोगों की मेहनत ठिकाने लगेगी, ऐसे लोगों की मेहनतों की अल्लाह ताला कदर फरमाएंगे। और इसकी जो तरगीब गलबेदीन की जिद्दोजहद के हवाले से सूरह सफ के आखिरी आयात में बयान की गई है, वो तो बहुत ही खूबसूरत अंदाज है। एक तरफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद है बेसत लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ली, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस निजाम बातिल को खत्म करके अल्लाह के दीन को गालिब करने आए हैं। यह मिशन है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। और जो शख्स भी यह समझता है कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हूं, उम्मती का मिशन भी वही है फिर। और उसकी जो तरगीब अल्लाह पाक ने दी है कि फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीन आमनू, अहल ईमान, हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, अहल ईमान आओ मैं तुम्हें वो तिजारत न बताऊं जो तुम्हें अलमनाक अजाब से, तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, निजात दिला दे अलमनाक अजाब से, वो दर्दनाक अजाब से तुम्हारी जान छुड़वा देगी। वो तिजारत, वो तिजारत क्या है? वो तिजारत यह है जिसके बारे में कुरान चाहता यह है कि एक बंदा मोमिन इस मिशन में लगे। फरमाया कि तुमिनून बिल्लाहि व रसूली, तुम ईमान लाओ अल्लाह और उसके रसूल पर, व तुजाहिदून फी सबीलिल्लाहि बि अमवालिकुम व अनफुसिकुम, और जिहाद करो अपनी जान और अपनी माल से, फी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में, अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए उस मिशन में। और यह हकीकी बात यह है कि जिधर हमारा जान और माल खप रहा है, अभी जो अब्बासी साहब ने बात की थी कि 60 साल हम सर्व करते हैं इस निजाम को चलाने के लिए, इस निजाम के कोल्हू के बैल बन के हम इसको खींचते हैं, और जब बेकार हो जाते हैं तो फिर खिदमत दीन के लिए हाजिर हैं हम, बंदा हाजिर है जी, सलाहियतें तो खत्म हो चुकी, जान और माल की दर लगा के आए हो। यह बात तुम्हारी फिक्र को तय करेगी, यह अमल तुम्हारा बताएगा कि तुम आखिरत के तलबगार हो। वमन अरादल आखिरत वसा लहा सायह, उधर तुम्हारी जिद्दोजहद है या दुनिया के धंधों में मसरूफ हो, हां वक्त मिलेगा तो हम आ जाएंगे या हम हाजिर हैं हर वक्त। और अपने अमल से यह साबित करें कि अपना जान और माल और वक्त और सलाहियतें अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए खप रही हूं, तो इसका मतलब है वाकईतन फिक्र आखरत है। तो फरमाया कि तुमिनून बिल्लाहि व रसूलिही व तुजाहिदून फी सबीलिल्लाहि बि अमवालिकुम व अनफुसिकुम ज़ालिकुम खैरुल्लकुम इन कुंतुम तालमून, अगर तुम जानो तो यही बात तुम्हारे हक में बेहतर है, और ये तिजारत अगर तुम अल्लाह ताला से करो तो फरमाया कि इसके नतीजे में आखरत में तुम्हें क्या मिलेगा, यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम, अल्लाह तुम्हारे गुनाह माफ फरमा देगा, जो कमियां कुताहियां रह जाएंगी वो अल्लाह
दरगुजर फरमाएगा। वयुदखिलकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, और तुम्हें दाखिल करेगा जन्नत के अंदर जिसके दामन में नदियां बहती होंगी। वह मसाकिना तय्यिबा, और बहुत ही आला मस्कन अल्लाह ताला तुम्हें अता फरमाएगा रहने के लिए। फी जन्नाती आदन, उन खूबसूरत बागों के अंदर। जालिकल फौजुल अजीम, ये होगी सबसे बड़ी कामयाबी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें वाकईतन इस बात की समझ अता कर दे और अमल की तौफीक दे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।